हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? गाइस, अगर छोटा मोटा प्रॉब्लम रिपेयरिंग कर रहा था तो आप अपने घर में भी कर सकते हो। बिल्कुल आप देख सकते हैं। अगर आप दुकान पे जाते हो तो आपको बोलता है 1500 2000, तो आप लोग क्यों जाते हैं दुकान पे? छोटा मोटा जैसे फ़ोल्डर चेंज करना होता है, फ़ोल्डर आप अपने घर पे तो चेंज कर सकते हैं। आपको एक खोलने वाला सिम ट्रे और उसके बाद एक आपके पास ये होना चाहिए मोबाइल खोलने का स्क्रू, जो कि दिख रहा है यहाँ मेरे वीडियो में। और उसके बाद आपके पास ग्लू, और आप बिल्कुल थोड़ा मोड़ा यूट्यूब में भी वीडियो देख करके आप फोल्डर लगा सकते हो। और माइक चेंज करना हो गया, स्पीकर, ये सब आप चाहे तो आपके पास थोड़ा भी हल्का फुल्का नॉलेज है तो आप अपना घर में भी कर सकते हो।